व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट सरदार रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पाकिज़ ब्यूटी। आज हम मौजूद हैं यूबिया के अंदर और आपको अपडेट करें स्नोफॉल के हवाले से। और आप देख सकते हैं जी 2 से 2.5 फुट बर्फ़ पड़ चुकी है यूबिया के अंदर। और ये आप देख सकते हैं जी माशाल्लाह। अभी व्यू की बात की जाए तो चारों तरफ से बहुत ही प्यारे प्यारे मनाज़र देखने को मिल रहे हैं अभी। और ये अभी कारोबारी हज़रात जो कि अपनी दुकानों के सामने से बर्फ़ वगैरह हटा रहे हैं। ये आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जी माशाल्लाह। व्यू बहुत ही प्यारे हैं। अभी बर्फ़ दरख्तों के ऊपर जमी हुई है और व्यूज़ बहुत प्यारे हैं। ठंड की बात की जाए तो ठंड भी काफ़ी है। ठंड की शिद्दत में इजाफा हो चुका है अभी। और अगर अभी जिसने टूर प्लान किया हुआ है, लाइव स्नोफॉल देखना चाहता है, आगे 2 दिन स्नोफॉल और भी है, लाइव देखना चाहते हैं तो अभी आएँ टूर करें। लेकिन ज़मीन पे भी काफ़ी हो गई है। अभी आप स्नोफॉल को एंजॉय कर सकते हैं आके मरी नथिया गली अयूबिया वाली साइड कर सकते हैं। और ये बंदरों को देखें जी, बंदर भी खाना ढूंढ के खा रहे हैं। आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं जी। अगर आप लाइव स्नोफॉल देखना चाहते हैं तो अगर इस साइड का विज़िट करते हैं तो गाड़ी के अंदर चेन ज़रूर रखें, क्योंकि गाड़ियाँ स्लिप करती हैं तो किसी हादसे का शिकार भी हो सकती हैं, इसलिए एहतियात ज़रूरी है। यह अयूबिया के मनाज़र। आज की डेट आपको बताते चलें जी 1 जनवरी फरवरी 2024। और ये व्यू माशाल्लाह आप देख सकते हैं, बहुत ही प्यारे व्यू हैं। चलते हैं बंदर के पास ही, बंदर भाग गया है जी। और ये कारोबारी हज़रात जो कि अभी बैठे हुए हैं, क्योंकि किसी किस्म की कोई टूरिस्ट की रश नहीं है इस अयूबिया के अंदर अभी। और रोड की बात की जाए तो रोड वगैरह क्लियर है। जो आना चाहता है तो अभी आए। रोड शोड क्लियर है, रोड कोई बंद नहीं होने देता जी। इंतज़ामिया जो कि अलर्ट है इस टाइम। चलो जी, कुत्ता गया जी बंदर पे हमला करने के लिए, लेकिन बंदर कुत्ते से बड़ा निकला है। मिलते हैं जी आगे कहीं पे, किसी व्यू पे मिलते हैं, उस पर आपसे अपडेट ले को। चल जी, ये भी वकास भाई हमें मिले हैं, इनसे गपशप लगाते हैं जी। चलो वकास भाई। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम अयूबिया बाज़ार के अंदर मौजूद हैं। रोड तो खुला है लेकिन यहाँ पे सिया अभी तक कोई नहीं है। ऑटो ने अपनी अपनी होटल के पार्किंग से बर्फ़ उठा रही और सर्दी की शिद्दत में भी आस्ता आस्ता इजाफा हो रहा है और दोबारा बादलों ने सूरज को लपेट लिया। ये सामने आप दिखा सकते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं अयूबिया बाज़ार के अंदर और आपको बताते चलें कि बिल्कुल कोई सिया नहीं है। एक सुजुकी खड़ी है, वो भी अभी भाई ने गैरेज से निकाली है और यहाँ रोड पे लेके आए। तो इसलिए हम दरख्वास्त करते हैं कि जब तक मरी से ऊपर रोड क्लियर ना हो, किसी सिया को आने की ज़रूरत नहीं है। जब रोड क्लियर हो फिर ऊपर आएँ, लाइव स्नोफॉल एंजॉय करें, उनके पैसे पूरे रहेंगे। इसी के साथ हम इजाज़त चाहते हैं आपके साथ। अल्लाह हाफ़िज़। और ये आप देख सकते हैं जी व्यू वगैरह बहुत ही प्यारे मनाज़र हैं। अभी आगे जाके किसी और जगह मिलते हैं आपसे। अल्लाह हाफ़िज़ जी। को बताते चलें कि अयूबिया के अंदर 2 से 1.5 फुट बर्फ़ पड़ी है। इधर 2 फुट कंफर्म है। कंफर्म है 2 फुट 1.5 से 2 फुट बर्फ़ पड़ी है इधर। वो देखो सामने 1 फुट, तो वो 1 फुट नीचे गिरी है। और माशाल्लाह ये व्यू देख सकते हैं, बहुत ही प्यारे नज़ारे हैं। चारों तरफ सफ़ेदी छाई हुई है पहाड़ों के ऊपर। और ये कारोबारी हज़रात अपने दुकानें वगैरह साफ़ कर रहे हैं। और अभी ऊपर चेयर लिफ्ट के पास भी जाते हैं और आपको अपडेट करते हैं चेयर लिफ्ट की क्या सूरत हाल है। ये चेयर लिफ्ट जो कि बंद है माशाल्लाह। व्यू देखा जाए तो अभी हर चारों तरफ व्यू बहुत प्यारे हैं। और ये बर्फ फेंक रहे हैं। तारों का वहाँ पे कोई फाड़ रहा है। जी है।
यह जी अयूबिया के ताज़ा तरीन हालात, आज की तारीख बताते चलें आपको। 1 फरवरी 2024 और बर्फ़ देख सकते हैं, तकरीबन 1.5 से 2 फुट बर्फ़ हुई है इधर अयूबिया के अंदर। ये मनाज़र भी आप देख सकते हैं माशाल्लाह, व्यू भी बहुत ही प्यारे प्यारे व्यू हैं अभी चारों तरफ। ये है जी मशहूर व्यू होटल और ये जी ताज़ी तरीन अपडेट अयूबिया की। साथ साथ अभी आपको ऊपर भी ले चलेंगे, चौक की तरफ चलते हैं, उधर भी आपको बताते हैं व्यू वगैरह। चैनल पे नहीं हो तो काइंडली इसको सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली प्यारी प्यारी वीडियो आप देख सकें और बेल आइकन को प्रेस करें।